आज आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. बहुत एक्साइटेड हूँ कि आज ये प्ले देखने आई हूँ मैं. बहुत कुछ सुना है इसके बारे में और डिज्नी ने एक बहुत ही खूबसूरती से इसे पेश किया है. टेरेंस लुईस की कंपनी ने किया है तो आई एम वेरी मच लुकिंग फॉरवर्ड टू इट. मैम हैप्पी मदर्स डे. सो व्हाट आर योर प्लान्स फॉर मदर्स डे टुडे? वेल दिस इज अ प्लान फॉर मदर्स डे. आई एम हियर. सो हैप्पी मदर्स डे टू एवरीवन. Can I hear you? Well, all the cartoon films that I have grown up with, which I have watched over and over again with my kids and my nieces and nephews, and of course all the beautiful movies they've made. Yeah, all our wonderful memories. Thank you. Hindi, English? Hindi. I'm comfortable with both. So, what is Beauty and the Beast? This is our second and final run in Mumbai. We did this in November, December in Mumbai last year. And we got so much prashansa and so much support. We were houseful shows. So, we had to do it again because a lot of people didn't get to see it. So, this is last and final run. Whoever hasn't seen it, मैं कहूंगा कि ये पूरा पैसा वसूल शो है बिकॉज आई जेन्युइनली बिलीव कि ऐसा शो विश्व में नहीं है. अब मैं बताता हूँ ये क्यों. क्योंकि म्यूजिकल्स जो होते हैं वो लंदन में वेस्टर्न में होते हैं और न्यूयॉर्क के ब्रॉडवे में होते हैं. लेकिन मैं सभी शोज़ को देख चुका हूँ वहाँ पर और मैंने अपनी पूरी रिसर्च मैंने 10 साल लगा दिए पर आई लव म्यूजिकल्स. लेकिन जिस तरह से प्लेटफॉर्म और जिस पैमाने पर हमने ये किया है हमने उनकी छुट्टी कर ली है बिकॉज वी आर द बिगेस्ट राइट नाउ इन द वर्ल्ड in terms of scale of production, sets, costume, lights, dancers, crew. It is the biggest musical in the world. So how can you not see something like this? It's spectacular from all departments, be it lighting, be it music, be it singing, or aisa live singing. Without any glitches. It is a show that has to be enjoyed not just by kids, but for adults also, because there's so much to watch out and look out for. And I think it's an experience. ये जो experience मिलेगा आपको, it is something which is I think only सिर्फ के सुले, जिसको मैं मानता हूँ कि वो बाप है entertainment के. सिर्फ वो वाले shows जो Vegas में होते हैं, उस पैमाने का show विश्व में कहीं नहीं है, लेकिन India में है. And this is Beauty and the Beast. And I'm so proud कि Disney ने अपने US में जो होते हैं shows, उससे भी 10 गुना बड़ा किया India में. And I'm really happy that they supported it. So I feel it's something you should watch out for. The choreography, from the dancing to the costumes, to the lighting to everything, singing, live singing, is something which is rare and I think it should be watched. Aur jo kalakar hain, unhone apni jaan dal di hai is show mein and I think it's really wonderful to watch them. नहीं नहीं specific नहीं होगा. It's a show, it's a show. It's a standard show. It is nothing specific, but मैं उनके साथ अभी एक शो कर रहा हूँ सो यू थिंक यू कैन डांस. और उन्होंने मुझे पूछा क्या हो रहा है आपकी जिंदगी में. सर आई एम डूइंग बिटवीन द बीस्ट. आई मिस्ड इट लास्ट टाइम, कैन आई वॉच इट? आई सेड ऑफ कोर्स यू कैन. एंड उसी तरह से मैंने बोला कि यू शुड कम एंड वॉच इट, इट्स ब्यूटीफुल. एंड शी इज अ फैमिली पर्सन, उसके बच्चे आए हैं, हस्बैंड आए हैं. एंड आई एम रियली आई हैव मदर आल्सो इज कम एंड शान इज कमिंग, सोनू निगम इज कमिंग. लॉट्स ऑफ माई सेलिब्रिटी फ्रेंड्स आर गोइंग टू कम एंड वॉच बिकॉज लास्ट टाइम जब मैंने बुलाया था वो मिस कर गए. इस बार बोले कि इतना सुना है दोस्तों से, वी कांट मिस इट. सो रियली आई लुकिंग फॉरवर्ड. थैंक यू.
seats as entry and exit will not be permitted for the first 10 minutes. Please note, food and beverages are not allowed inside the auditorium. Hope you enjoy the show. Thank you. Good. Okay, Sara, so the new sir ticket up ke haath mein so kitna enjoy kar rahe ho aaj ke saath beauty and beast ke liye मैं एक्चुअली हर डिज्नी कार्टून की बहुत ही बड़ी फ़ैन हूँ. एक्चुअली मुझे एनिमेटेड फिल्म कहना चाहिए. और मैं सारे गाने जानती हूँ और इसलिए मैंने येलो भी पहन लिया है आज. तो मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ एक्चुअली. नो एक्चुअली माय मॉम लिव्स इन गोवा बट आई एम हियर विद माय सिस्टर एंड वी वर जस्ट ट्राइंग टू कॉल माय मॉम फ्रैंटिकली इन द कार बट वी कांट गेट थ्रू टू हर बिकॉज गोवा नेटवर्क सक्स. Well, I've got a bunch of projects happening which I can't really talk about, but I've been busy. I've actually been on a bit of a holiday also, and I'm going to Europe for the international release of Angry Indian Goddesses next month. Zubaan ke baare mein aur kya bataun yaar, 4 March ko release hui thi, aapne dekha nahi, ye aapka song. मैं बाहर आके गा लगा था. तो व्हेन वी गोना कम आउट ऑफ द प्रॉमिस आल्सो ऐसे अटेम्प्ट्स हुए हैं पहले. मैं भी ऐसे एक म्यूज़िकल दुबई में किया था, दो शो जावेद जाफरी के साथ, मलाइका अरोड़ा के साथ, लेकिन नथिंग कम्पेयर टू दिस. दिस इज़ एब्सोल्युटली फैंटास्टिक स्पेक्टेकुलर. बहुत मुश्किल है इस तरह की टैलेंट, इस तरह की एक टीम, इस तरह का
I think whatever expense or Disney being involved, I think that makes another huge difference. क्योंकि उनकी ये एक्सपीरियंस है, हम चाहे जितना भी कोशिश कर लें, जिस तरह से ये इतने सालों से ये करते आए हैं, तो सारे जो जो उनको पता है कि कैसे होना चाहिए इस तरह का शो, तो उनकी ये साझेदारी से, कलेबरेशन से ये शो इतना कमाल का हुआ है. और बहुत कुछ अब सीखकर हमारी जो खुद की प्रोडक्शन टीम्स हैं वो ज़रूर ऐसा कुछ कर पाएंगी. लेकिन कोई फॉरेन टीम का आना, हमें समझाना, हमें सिखाना ये ज़रूरी है. एंड इन ऑल ह्यूमिलिटी वी शुड एक्सेप्ट दैट. बस एक और जस्ट हाफ वे थ्रू, तो हाफ टाइम बाकी है, तो और भी कुछ बहुत कमाल के सीन्स, गाने, परफॉर्मेंसेस देखना है. और मैं बहुत थ्रिल्ड हूँ, बहुत एक्साइटेड हूँ. आई एम फीलिंग वेरी वेरी ओवरवेल्म्ड बाय दिस वंडरफुल शो. पहले तुम तो शुरू करो. सामने अजय